हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। वेलकम है आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल सनी टेक्स में। आज हम बात करेंगे एक्सटर्नल मॉनिटर लगाते हैं जब लैपटॉप या पीसी के अंदर थ्रू एचडीएमआई पोर्ट तो साउंड का प्रॉब्लम आता है बहुत से दोस्तों को, या फिर मेरे खुद की बताऊं तो मेरे खुद को शुरुआत में आया था। तो उसका सोल्यूशन मैंने कैसे किया और आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं जो एचडीएमआई केबल होती है अपनी, एचडीएमआई टू वीजीए फीमेल। जस्ट ए सेकेंड, ये देखिए आप, ये जो मेरा HDMI केबल है इसमें ये VGA जो अपना कनेक्टर होता है, वीडियो कन्वर्टर होता है VGA से HDMI टू VGA, इसमें ये पोर्ट दिया हुआ है इसके अंदर। तो जो मेरे पास केबल है इसमें ये ऑडियो जैक दिया हुआ है। तो कईयों में नहीं होता, तो क्या होता है कि आगे जो पुरानी LCD या मॉनिटर आते हैं आपने, उसके अंदर पहले नहीं आते थे स्पीकर, जो इंटरनल स्पीकर नहीं थे, तो इसको अपन दूसरे बूफर या स्पीकर यूज करने पड़ते थे एक्सटर्नल। तो अब जैसे कई लोगों को दिक्कत आ रही है, ये वीडियो चलती है पर साउंड नहीं आ रहा, उस साउंड को लाने के लिए अपन टास्क बार में जाएंगे, ये जो साउंड का आइकन है इस पे क्लिक करेंगे। इधर जैसे स्पीकर, हेडफोन, रियल टेक डेफिनेशन, ये सिलेक्ट किया हुआ है मेरा। ये है मेरे लैपटॉप की साउंड और ये दिखा रहा है जो आसूस BH192 इंटेल आर डिस्प्ले ऑडियो। अगर इस पे करता हूं तो मेरा अब जो मैंने पोर्ट दिखाया ना आपको, ये अभी अब इसके थ्रू ऑडियो जाएगी। अब इसको कई जाते हैं कि लैपटॉप की आवाज आए, तो लैपटॉप के लिए अपने को इधर टास्क बार में वापस आना है, इसको वापस चेंज कर देना है स्पीकर, हेडफोन, रियल टाइप वाले। तो ये आपका आसानी से काम हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों मेरे वीडियो को देखने के लिए। अगर पसंद आई हो वीडियो तो लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर दिस वीडियो।